अस्सलाम वालेकुम माय व्यूअर्स, मेरा नाम डॉक्टर साहिरा है। मैं फिजिकल थेरेपिस्ट हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का मेरा टॉपिक है घुटने से आवाज़ का आना, जिसको हम बोलते हैं क्रेपिटस और पॉपिंग साउंड। घुटने से आवाज़ आना और उसके साथ दर्द महसूस होना, ये एक प्रॉब्लमेटिक बात है। लेकिन अगर घुटने से आवाज़ आ रही है और कोई दर्द नहीं है, तो इसमें आपको ज़्यादा फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके घुटने पे स्वेलिंग है, रेडनेस है और साथ में आवाज़ भी आती है, तो फिर इसका मतलब है कि आपके घुटने में कोई प्रॉब्लम चल रहा है। अब आपने उस प्रॉब्लम को ट्रीट कैसे करना है, इस वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। जो वीडियो में मैं आपको एक्सरसाइज बता रही हूँ, उनको गौर से देखिएगा और परफॉर्म कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत कम अरसे में आपके घुटने से आवाज़ का आना ख़त्म हो जाएगा और पेन जो हो रहा है उसको भी रिलीफ मिलेगा। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूं कि पेन होता क्यों है। अब हमारे पास एक कंडीशन आ जाती है ऑस्टियोआर्थराइटिस। ऑस्टियोआर्थराइटिस में हमारे पास क्या होता है कि बोन के साथ रगड़ खा रही है, बोन के साथ टच हो रही है, रगड़ खा रही है, तो आवाज़ प्रोड्यूस हो रही है और पेशेंट को पेन हो रहा है मूवमेंट करने पे। वेयर एंड टेयर हो जाता है। वेयर एंड टेयर का मतलब ये है कि बार बार हम घुटना मोड़ रहे हैं, सीधा कर रहे हैं, मोड़ रहे हैं, सीधा कर रहे हैं, तो हमारे जो मसल है, लिगामेंट है, कुछ उसमें से फाइबर उसके ब्रेक हो रहे हैं, तो वो सब हमें पेन दे रहे हैं। अब इसमें ये होता है कि जब हमारे मसल्स ऑस्टियोआर्थराइटिस में हमारे मसल वीक हो जाते हैं, तो वो सारा स्ट्रेस जो है हमारे जॉइंट पे आ जाता है। जब जॉइंट पे आ जाता है तो फिर बोन भी डीजनरेट होना स्टार्ट हो जाती है। लेकिन अगर हमारे पास यही सारी कंडीशन जो है, घुटने के फ्रंट में दर्द होना और 30 to 50 ईयर्स की एज में ये सब कुछ होना, और पेशेंट जो है वो काफ़ी एक्टिव था, वो एक्टिव होने की हिस्ट्री देता है, तो इसमें एक कंडीशन हमारे पास आती है पैटेलोफेमोरल सिंड्रोम। अब ये पैटेलोफेमोरल सिंड्रोम क्या होता है? इसमें ये होता है कि घुटने के ऊपर एक प्रॉपर हिलती हुई हड्डी आप लोगों को महसूस होती है। उस हड्डी को हिलाने से या उस हड्डी के नीचे पूरे घुटने के फ्रंट वाले एरिया में अगर दर्द का महसूस होना है, सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना मुश्किल हो रहा है, जब भी घुटना बेंड किया हुआ है बहुत दर्द हो रहा है, और अगर आप किसी जगह पर बैठे हुए हैं और आप अपना घुटना सीधा नहीं कर पा रहे, काफ़ी देर आप मोड़ कर बैठे और आपके घुटने में शदीद दर्द शुरू हो जाता है और टीसें उठती हैं और आप बहुत ज़्यादा देर बैठे रहते हैं और उसके बाद आप जो है फ्लोर पर बैठते हैं और उठते हैं, तो आपके घुटने से आवाज़ें आती हैं। इन सब कंडीशन में जो है वो जो एक्सरसाइज मैं आपको आगे बता रही हूँ, वो सब आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। जब आप वो एक्सरसाइज परफॉर्म करेंगे तो आपके नी जॉइंट में अगर पैटेलोफेमोरल सिंड्रोम की वजह से क्रेपिटस आ रहा है, तो वो इशू आपका सॉल्व हो जाएगा। पैटेलोफेमोरल सिंड्रोम दोबारा से बताती चलूँ कि 30 to 50 ईयर्स की एज में होएगा ये, ठीक है। और ऑस्टियोआर्थराइटिस चेंजेस जो है वो हमारे पास 40 to 50 के बाद आती हैं, जब जॉइंट जो है वो डीजनरेट होने लग जाता है और उसमें हमारे पास जॉइंट में स्वेलिंग आती है, इन्फ्लेमेशन आती है और पेन ज़्यादा होता है। और पैटेलोफेमोरल सिंड्रोम में जो पेन है वो फ्रंट ऑफ द नी पे आएगा, लेकिन ऑस्टियोआर्थराइटिस में मीडियल साइड ऑफ द नी, अंदर की तरफ जो है नी के पेन आएगा। अब चलते हैं एक्सरसाइजेस की तरफ। आइए आपको एक्सरसाइज बताते हैं। एक्सरसाइज नंबर 1। एक्सरसाइज नंबर 1 में आपने ये करना है कि कुर्सी पर बैठना है और आपके पाँव जो है वो फ्लोर के साथ टच नहीं हो, बल्कि पाँव आपका फ्लोर से ऊपर रहे। उसमें आपने अपने घुटने को पकड़ना है कि घुटने के लेवल पर कोई भी मूवमेंट नहीं होनी चाहिए। फिर अपने पाँव को आपने इनवर्ट और आउटवर्ड करना है, इनवर्ट एंड आउटवर्ड करना है। इस रेपिटेशन को आपने 15 से 20 दफ़ा रिपीट करते रहना है। लेकिन याद रहे, आपका पाँव फ्लोर के साथ टच ना हो और आपके घुटने के लेवल पे कोई मूवमेंट ना हो। आपने अपने घुटने को अपने हाथ से पकड़ना है और हाई चेयर पर बैठ जाना है और अपने पाँव को इनवर्ट अंदर की तरफ और बाहर की तरफ मूवमेंट देनी है। एक्सरसाइज नंबर 2। एक्सरसाइज नंबर 2 में भी आपकी सिटिंग पोजीशन ऐसी ही होगी। आपका पाँव फ्लोर को टच नहीं करेगा और पाँव को अंदर की तरफ करते हुए आपने अपने घुटने को सीधा ऊपर उठाना है छत की तरफ। उसके बाद आपने अपने पाँव को रिलैक्स करना है, पाँव सीधा करना है और घुटने को वापस लेने आना है। फिर इसी तरह दोबारा से ये एक्सरसाइज परफॉर्म करनी है। आपने अपने पाँव को अंदर की तरफ लाना है,
घुटना सीधा करना है, पाँव को रिलैक्स करना है, घुटना वापस ले आना है। इस मूवमेंट में भी आपने अपने नी जॉइंट पर हाथ रखना है और इसकी भी आपने 15 से 20 रेपिटेशंस करनी है। पेटेलोफेमोरल सिंड्रोम में आपने ये दोनों एक्सरसाइजेस परफॉर्म करनी है अगर आपको क्रेपिटस महसूस हो रहा है। और ऑस्टियोआर्थराइटिस में अगर आप अपने मसल्स की स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहते हैं तो एक्सरसाइज नंबर 3 को जरूर फॉलो कीजिएगा। अपने एंकल के लेवल पे कोई भी वेट बांध लीजिएगा, एक थैली लीजिएगा, उसमें रेत डाल लें या कोई हल्का सा वेट अपने पाँव पर बांध लें और फिर अपने पाँव को स्विंग मोशन में हिलाएं, आगे पीछे स्विंग मोशन में हिलाते रहें। इस एक्सरसाइज में याद रहे कि आपका पाँव फ्लोर पे टच नहीं होना चाहिए और नी को आपने अपने हाथ के साथ होल्ड कर लेना है और इस फ्लोर आपने बैक एंड फोर्थ मूवमेंट करनी है अपने पाँव की। इन सब एक्सरसाइजेस को आपने दिन में 3 दफा परफॉर्म करना है, 3 सेट्स करने हैं और कोशिश करें जब तक कि आपके नी पेन सबसाइड नहीं हो जाता आप इन एक्सरसाइजेस को कंटिन्यू करें। ये सब एक्सरसाइजेस कंटिन्यू करने के बाद आपके पेन को बहुत बहुत रिलीफ मिलेगा। इसके साथ ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और अगर मेरी वीडियो पसंद आया आपको तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज।